अस्सलाम वालेकुम। आपके पास हाजिर है नई वीडियो के साथ। आज आपको एक आवाज़ चेक करवाते हैं और आपको बताते हैं ये कौन सी आवाज़ है, किस चीज़ की आवाज़। अगर आपकी गाड़ी में ऐसी आवाज़ आती हो तो आपको बताते हैं किस तरह की आती है। ये आप आवाज़ सुन रहे हैं, राइट हैंड विंग से आवाज़ आ रही है, ठीक है। अगर आपकी गाड़ी में ऐसी आवाज़ आती हो तो ये डिस्क की आवाज़ होती है। डिस्क के साथ एक पतरी लगी होती है। डिस्क जब आपकी ख़त्म होती हो ना तो वो पतरी एंड पे आती है, तो वो उसके साथ लगने लग जाती है कि आपको पता लग जाए कि आपकी डिस्क ख़त्म हो गई है। तो आपको डिस्क भी मैं दिखाता हूँ कि उसके साथ कौन सी पतरी होती है। तो इसका मकसद ये होता है कि आप जल्द से जल्द अपनी डिस्कें चेंज करवा लें कि आपके टूल ख़राब ना हो जाए। ये डिस्क है, ठीक है। इसके साथ ये वाली पतरी है। ये पतरी तवा बोलते हैं उसको, डिस्क तवा, ठीक है। ब्रेक तवा उसको उसके साथ लगने लग जाती है।